तो अभी मैंने इसकी रिकॉर्डिंग ऑन कर दिया है और आप देख सकते हैं कि अभी जो वॉइस क्वालिटी ये आपको देखने को मिल रही है वो मोटो व्लॉगिंग करने के लिए हमें सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत पड़ती है वो पड़ती है हेलमेट की और सही तरीके से उसका चिन माउंट की। तो चिन माउंट हमें कौन सा लगाना चाहिए? हमें ये लगाना चाहिए एक्शन प्रो वाला या फिर हमें ये लगाना चाहिए जो ये लगा हुआ है। ये मैंने ऑलरेडी लगाया हुआ है और इसका वीडियो प्रॉपर तरीके से आपको बताया हुआ है कि इसको किस तरह से लगाते हैं। लेकिन लगाने के बाद मुझे इसमें एक प्रॉब्लम हो रही है। वो प्रॉब्लम क्या है कि इसमें जो यहाँ से इसकी गैप बची हुई है, हमारे वाइज़र के अंदर जो गैप बची हुई है, ये गैप में से क्या हो रहा है, जो नॉइस है हमारी वो ऑडियो में बहुत ज़्यादा मिक्स हो रही है। तो यहाँ पर हमें इसका सॉल्यूशन करना है। तो ये मैंने सब कुछ ट्राई करके देख लिया है। तो ये जो इसकी स्ट्रैप है यहाँ पर वाइज़र के नीचे, ये स्ट्रैप हमें यहाँ पर जब तक नहीं जाएंगी तो हमारा यहाँ से वाइज़र लॉक नहीं होगा। तो ये प्रॉब्लम मुझे इस चिन माउंट में फेस करना पड़ रहा है। तो इसकी वजह से हमारी जो ऑडियो है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही है क्योंकि हमारा वाइज़र प्रॉपर तरीके से यहाँ पर बंद नहीं हो पा रहा है। तो आज मैं आपको बताऊँगा कि हमारे ये एक्शन प्रो का लगाने के बाद में हमें इसकी वॉइस क्वालिटी किस तरह से देखने को मिलती है। मैं आपको साइड बाय साइड ये भी बताऊंगा कि हमने जो इससे वीडियो बनाया था वो भी आपको बताऊंगा साइड बाय साइड, और इससे जो हम बनाएंगे उससे भी बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं इसको सेट कर लेता हूँ, इसको इस पर पेस्ट कर देता हूँ। तो इसको इस पर लगाते कैसा है वो भी एक ट्रिक है, बहुत आसान तरीका है। इस पर आप देखेंगे कि यहाँ पर बना हुआ है एरो। तो यहाँ पर एरो आपको इस तरह से ऊपर रखना है। तो वो किस तरह से लगाते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले मैं इसको निकाल लेता हूँ, ये वाला जो हमारा लगा हुआ है, तो ये मैं इसको निकाल लेता हूँ। इसकी वजह से फिटिंग काफ़ी अच्छी हुई है, लेकिन यहाँ पर हमारे पास में 3M टेप वाला है और हो सकता है कि ये कुछ टाइम बाद निकल जाए। तो मैं इसका भी जुगाड़ कर लूँगा क्योंकि हम फेविक्विक वगैरह लगाकर इसको सेट कर लेंगे। तो मैं इसको सबसे पहले यहाँ से निकाल देता हूँ, उसके बाद में हम इसको इस पर पेस्ट करेंगे। उसके बाद में हम इसकी वीडियो क्वालिटी की टेस्ट और ऑडियो क्वालिटी की टेस्ट दोनों भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो आपको वीडियो में लास्ट तक बने रहना है अगर आप ये देखना चाहते हैं, ये समझना चाहते हैं। अगर आपको सेम प्रॉब्लम हो रही है, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते हैं, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। हेलो दोस्तों, मैं हूं रेहान खान और आप देख रहे हैं आपका अपना फेवरेट यूट्यूब चैनल रेहान खान AMT। यूट्यूब से रिलेटेड कोई भी अगर आपका सवाल है या सुझाव है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, और आगे भी ऐसे ही वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे आज के टॉपिक की तरफ। तो मैं यहाँ पर सबसे पहले इसको चेंज कर लेता हूँ। तो मैं इसको यहाँ से ओपन कर लूँगा। तो यहाँ से मैं इसकी स्ट्रैप ओपन कर लेता हूँ। बहुत ईजी है, ये बहुत आसानी से निकल जाता है। ये इस तरह से निकल चुका है। ये स्ट्रैप यहाँ से इसकी हम ओपन कर लेंगे तो यहाँ से निकल जाएगा। तो यहाँ से स्ट्रैप ओपन करने के बाद में यहाँ से निकल जाता है। मैंने इसको निकाल दिया है। अब यहाँ पर बात आती है कि हमें इसको पेस्ट कौन सी जगह पर करना है। यहाँ पर हमारी ये वेंट है, हमें इसको पैक नहीं करना है बिल्कुल भी, क्योंकि ये हमारी एयर की वेंट है, इसको हमें पैक बिल्कुल भी नहीं करना है। तो हम यहाँ पर पेस्ट करने वाले हैं इसको, यहाँ पर इस प्रॉपर जगह पर हम यहाँ पर पेस्ट करने वाले हैं। तो मैं इसको इस तरह से पेस्ट करने वाला हूँ यहाँ पर। तो सबसे पहले हमें इसका सेंटर देख लेना है कि हमारा जो हेलमेट का सेंटर है वो कहाँ पर है। उस सेंटर लाइन से ये सेंटर लाइन को हमें मिलाना है। तो मैं इसको पेस्ट कर लेता हूँ। ये लगाते टाइम आपको गड़बड़ बिल्कुल भी नहीं करना है, जल्दबाजी में कुछ भी काम नहीं करना है। तो मैं इसका 3M टेप निकाल लेता हूँ पहले। ये मुझे अमेज़ॉन से पड़ा है 390 रुपये का। तो मैंने ये बुला लिया था, लेकिन इसका जो 3M टेप है वो काफ़ी चिपका हुआ लग रहा है, यहाँ से निकल नहीं रहा जल्दी। देखिए आपके सामने निकाल रहा हूँ मैं, ये काफ़ी दिक्कत दे रहा है निकलने में। ये निकलना बहुत मुश्किल लग रहा है मेरे को, ये निकलने में बहुत ज़्यादा दिक्कत दे रहा है। अब निकला कहीं जाकर। अब ये वाला हमें निकालना है, इस वाले को भी निकाल देना है। तो ये भी हमारा निकल चुका है, ये कुछ इस तरह से। और इसके साथ में एक ये जे वाला माउंट आता है, वो मैं आपको दिखाऊंगा। अब यहाँ पर हमें इस जगह पर, इस प्रॉपर जगह पर लगाना है। तो यहाँ पर मैं इसको सबसे पहले तो सेंटर देखकर उसको यहाँ पर हमें पेस्ट करना है। उसका अलाइनमेंट भी सही होना चाहिए और इसको अच्छे से दबा लेना है। ये थोड़ा नीचे आया तो हमारा यहाँ पर विंड है, इसकी वजह से हमने इसको नीचे लिया है और ये लगभग सेंटर में ही लग रहा है। अच्छी तरह से इसको दबा लेना है ताकि ये निकल ना पाए। तो ये हमारा लग चुका है। अब यहाँ पर देखिए, जब हमने ये लगाया था तो यहाँ पर क्या हुआ था कि ये हमने निकाल कर फेंक दिया था, और चिन फिल्टर होता है या चिन एयर को रोकने के लिए होता है, वो यहाँ से हमने निकाल दिया था। तो अब यहाँ पर हम इसको लगा लेंगे। अगर आप ये लगाते हैं तो ये दोनों चीज़ आप यहाँ से निकालना ही पड़ता है, वैसे लगता नहीं है वो। तो ये मैं दोनों लगा लेता हूँ और उसके बाद मिलता हूँ मैं आपको डायरेक्ट मोटो व्लॉग में,
तो आप वॉइस क्वालिटी एक बार ज़रूर चेक कीजिएगा। तो अभी मैंने इसकी रिकॉर्डिंग ऑन कर दिया है और आप देख सकते हैं कि अभी जो वॉइस क्वालिटी ये आपको देखने को मिल रही है वो अपना मैंने इसका माइक का सेटअप भी थोड़ा चेंज किया है और उसके बाद में अभी जो चिन माउंट है वो भी हमने चेंज किया है। तो इस तरह से इसकी वॉइस क्वालिटी हो जाती है। पहले तो उसमें कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। अभी कैसा वाइज़र हमारा पूरी तरह से बंद है, वाइज़र खुला नहीं है, पूरी तरह से वाइज़र बंद है और नॉइस कितनी अंदर ले रहा है, क्योंकि इसका जो नीचे का जो चिन फिल्टर होता है, जो पैड लगा हुआ होता है, वो भी अभी लगा दिया है हमने। पहले हमने जो चिन माउंट लगाया था स्ट्रैप वाला, तो वो उससे क्या हुआ कि वो हमें निकालना पड़ा था। और ऊपर का भी जो नॉइस कैंसलेशन का एक हमारे नोज के ऊपर होता है वो भी हमने निकाल दिया था, क्योंकि उसके वो निकालने के बगैर हमारा वो चिन माउंट लग ही नहीं रहा था। अब ये जो हमने स्ट्रिप वाला चिन माउंट लिया है, ये पट्टी वाला जो अभी मैंने आपको एक्शन प्रो का बताया है, वो उसमें क्या हुआ है कि इसमें हमारा जो वाइजर है तो पूरा बंद हो रहा है। हमको स्ट्रिप कहीं से भी अलग से स्ट्रैप कहीं पे करना ही नहीं पड़ रहा, हमारा वाइजर पूरी तरह से बंद हो जा रहा है। तो बस इस तरह से है ये। अगर आपको ज़्यादा ही नॉइस आ रही है, आपके हेलमेट के अंदर वाइज़र आपका खुला रह रहा है, तो आपको इस तरह से करना चाहिए मेरे हिसाब से। और इसकी ज़्यादा प्राइस भी नहीं है, 300-350 रुपये का मुझे पड़ा है। तो अगर वॉइस क्वालिटी आपको अच्छी लग रही है तो ज़रूर आप इस तरीके का सेटअप बनाइए, क्योंकि इस तरीके का बनाना बहुत आसान होता है। और एक बात और रही इसमें ये कि नॉइस इसमें बहुत कम आती है, पूरा हमारा वाइज़र बंद होता है, हमारे को अंदर जो है तो फॉग भी नहीं जमता, हम जो सांस लेते हैं उसका भी कुछ इशू नहीं होता, क्योंकि और बाहर की हमारी धूल मिट्टी भी अंदर नहीं आती। ये सभी चीज़ें हमें इसकी जो एक्शन प्रो वाला है उसके अंदर हमें देखने को मिलती है। क्योंकि अगर वो लगाएंगे स्ट्रिप वाला तो वो उसमें थोड़ा वाइज़र खुला रहता है, वो कहीं ना कहीं लगता है कि हमारा हेलमेट कहीं से लीकेज हो रहा है, इस तरह से हमें लगता है। बाकी आप देख सकते हैं, मैं साइड बाय साइड आपको पहले जो मैंने रिकॉर्ड किया था वो भी आपको दिखा देता हूँ। ये रहा नांदगांव पेड़ और इसकी स्टेबिलिटी आप चेक कीजिए किस तरह से है। हेलमेट में ज़्यादा कैमरा हमारा शेक हो रहा है या नहीं हो रहा है, ये आप सभी चेक कर सकते हैं। और इसका तो आपने सुन ही लिया कि इसकी वॉइस क्वालिटी किस तरह से आ रही है। एंगल भी आप चेक कीजिए, एंगल थोड़ा मुझे इसका सही नहीं लग रहा है। क्यों मालूम क्या ये जो है ना, इसकी वाइड एंगल बहुत कम है इसमें गो कैम के अंदर, लेकिन ठीक ठाक है, ऐसा बजट के हिसाब से ठीक ठाक है। अभी मैं यहाँ से रिटर्न पलटा लेता हूँ, क्योंकि ये वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा नहीं तो। और बताता हूँ मैं आपको थोड़ा इस एक्शन कैमरे के बारे में। तो देखिए, सबसे पहले तो एक्शन कैमरा ये बजट का है, इसके साथ में सारी एक्सेसरीज हमें देखने को मिलती है। और अगर हम बात करें तो 8-9 हज़ार रुपये के हिसाब से ठीक ठाक लगता है मेरे को। अगर सेकेंडरी कैमरा अगर आप इसको यूज़ करना चाहते हैं तो, है ना, अगर आपको लेना है तो 20-22 हज़ार में आपको अभी GoPro का 10 मिल रहा था ऑफर में, बहुत अच्छे ऑफर चल रहे थे। GoPro का 10 जो है ना मिल रहा था। लेकिन अगर कोई उससे भी कम बजट में यूज़ करना चाहता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर थोड़ी सी शुरुआत अगर करना है आपको तो कम से कर सकते हैं, ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये व्लॉग पसंद आया होगा, ये वीडियो पसंद आया होगा। अभी हमारे न्यू व्लॉग चैनल पर कंटिन्यू व्लॉग आने वाले हैं, तो
अगर आपने वो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले। यूट्यूब पर सर्च कर लीजिए रेहान दाइवा व्लॉग नाम से, आपको मेरे वीडियो वहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो आप वहाँ पर जाकर सर्च कर लीजिए, सब्सक्राइब करके रख लीजिए, क्योंकि मैं अभी वहाँ पर बहुत अच्छे अच्छे व्लॉग लाने वाला हूँ। तो मिलते हैं कल एक और नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। धन्यवाद। थैंक यू।